नमस्कार दोस्तों। आज हम बात कर रहे हैं रानू मंडल की। रानू मंडल का फिर से एक लेटेस्ट न्यूज़ आया है, काफ़ी चर्चित न्यूज़। जैसा कि आपने मेरे थंबनेल में देखा है, किस तरह से उनका मेकअप मतलब किस अजीब लग रहा है। ये अजीब इसलिए लग रहा है क्योंकि पता चला है कि वो मतलब उद्घाटन के लिए, जैसे कह सकते हैं इनॉग्रेशन के लिए, वो एक ब्यूटी पार्लर का एक इनॉग्रेशन करने के लिए गए थे। तो वहाँ के ब्यूटिशियन ने उनको बहुत सारे मतलब लेप लगाए, जिस वजह से उनका चेहरा इस तरह हो गया। और इसी की वजह से जिस तरह से हुआ, और वो रैंप वॉक भी की उस ब्यूटी पार्लर में, तो मतलब किस तरह से अजीब लग रहा होगा। इस तरह से मतलब कुछ बयान नहीं कर सकते, इस तरह से अजीब लग रहा है। आप लोगों ने पिक्चर तो देखा ही है कि किस तरह से लग रहा है उनका मेकअप। तो इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया। और मैं बता दूं आपको, उन्होंने ब्यूटी में भाग लेने के लिए, ब्यूटी भाग कहते हैं या फिर ब्यूटिशियन का अपना एक आर्ट दिखाने के लिए उन्होंने उसमें हिस्सा लिया था। और उन्होंने रैंप वॉक भी किया, जिस वजह से क्या हुआ, सोशल नेटवर्क पे उनका ज़्यादा से ज़्यादा फोटो वायरल होने लगा। और उनका ये जो पिक्चर है उसको देख करके लोगों ने अलग अजीब अजीब तरह से व्यंग किए इसके ऊपर। उसके ऊपर कुछ स्टेटमेंट डाले कि मतलब इतना अभद्र स्टेटमेंट डाला गया है इसमें। लोगों ने उनका जमकर मजाक उड़ाया। तो दोस्तों, ये इस तरह का मतलब अभी के दौर में इस तरह से ऐसा हो रहा है कि मतलब रानू मंडल जो मतलब एक सिंगर के रूप में उभरी, और उन्होंने अलग अलग हिस्सों में हिस्से लेने के बजाय, उन्होंने अपने टैलेंट और निखारने के बजाय वो इधर उधर जा रही है। इस वजह से लोगों को मतलब काफी उनका निंदा कर रही है, काफी उन पे व्यंग उठा रहे हैं लोगों ने। आपने अगर गूगल पे आप सर्च करोगे रानू मंडल और देखोगे तो उनका पूरा डिटेल्स आ जाएगा आपको कि मतलब किस तरह से लोगों ने उनके व्यंग बनाया है, किस तरह से ट्विटर अकाउंट पे उनका मजाक उड़ाया है। तो ये दोस्तों, ये बहुत ही मतलब अच्छी बात है नहीं, क्योंकि आप एक सेलिब्रिटी हो, आपके गाने को लोगों ने पसंद किया है और आपके साथ इस तरह हो रहा है तो अच्छा नहीं लगता है। इसलिए मैं निवेदन करूंगा कि आप उस शो में भाग ना लें, आप इस तरह के मतलब हरकत ना करें जिससे लोगों का व्यवहार और भी नीचे गिरने लगे। और उन्होंने काफी शो में लोगों के साथ अभद्र व्यवहार किया है। कोई सेल्फी लेने जाते हैं तो उनके ऊपर कुछ कर वो गाली देने लगती है। मतलब इस तरह से उनका व्यवहार अच्छा नहीं लगता, क्योंकि आप एक सुपरस्टार हो, और आप सुपरस्टार हो, आप लोगों ने आपको सुपरस्टार बनाया है। और आपको ये देखना पड़ेगा कि लोगों को क्या पसंद है, क्या नापसंद है, क्योंकि आप लोग से जुड़े हुए हो। आप क्योंकि आपके गाने देख करके लोगों ने पसंद किया, उसके बाद आपको इस मुकाम पर बनाया है। तो दोस्तों, इसका ही मकसद था मेरा वीडियो बनाना था कि आपको पूरी जानकारी मिला। आशा करता हूँ ये आपको अच्छा लगा यार, एक लाइक कर देना, शेयर करना दोस्तों में। आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल की घंटी को बजाना, ताकि आप मेरे लेटेस्ट वीडियो मिलते। तब तक सुख रहिए, सुरक्षित रहिए, जय हिंद।